डिटेल्स एंड टीवी इन्फो में आप सभी का स्वागत है। आज हमारे पास में एक डिजिटल मीटर है। ये अपन काम करते वक्त कई बार ये ऐसी फोल्डिंग हो जाती है जो आपको काम करने में समस्या पैदा करता है। तो ये मेरे पास में एक नया मीटर है, पहले इससे चेक कर लेते हैं। एक प्रॉब्लम होती है कि कंटिन्यू बीप आती है। तो ये मेरा नया मीटर है, ऐसे बीप की साउंड है। तो ये मीटर कंप्लीट है। इसके अंदर डायोड को चेक करेंगे। डायोड के अंदर लेके एक प्रॉब्लम आती है, उसी को ये डायोड है। तो आप मीटर पे ध्यान देना, ये मीटर की रीडिंग पे ध्यान देना आप। ये देखो रीडिंग शो कर रही है। वापिस उल्टा करूँगा इसको तो ये शो नहीं कर रही है। एक इसको साइड में रख देते हैं। इसमें क्या कि ख़राब है कि चालू है। ये देखो ये ख़राब है डायोड, ये कंटिन्यू बीप कर रही है। और इसको वापस उल्टा भी करता हूँ, ये कंटिन्यू, ये नहीं, ये डायोड ख़राब है। तो इसी मीटर को हम साइड में रख देते हैं और ये मीटर से जांच करते हैं। सेम टू सेम अपन ये इसको जांच करेंगे तो समस्या का आपके सामने होगी। ये देखिए, इसको वापस लगाता हूँ मैं। ये रीडिंग शो की, देखना वापस इसमें समस्या क्या है, समस्या के बारे में आपको ये सही से जानकारी मिल पाएगी। ये लगाया, ये शो की, वापस लगाता हूँ। देखो ये शो की, वापस इसको उल्टा कर देता हूँ। ये शो नहीं की है, ये नहीं, डायोड चेक कर रहा है, लेकिन इसके अंदर प्रॉब्लम है कि ये कंटिन्यू ये सही से नहीं बता रहा है। ये इसके अंदर प्रॉब्लम है। ये प्रॉब्लम कहाँ है, इसको खोल के जांच करेंगे। पहले ये उड़ा हुआ डायोड था, ये देखो कंटिन्यू बीप कर रहा है। इससे पता लग जाता है कहाँ पे ये खराब है। इसका तो पता लग जाता है, लेकिन ये सही है डायोड, लेकिन इसके अंदर देखना, ये शो की, ये रीडिंग का प्रॉब्लम है। तो इसको खोल के एक बार चेक करेंगे कि कहाँ पे ये प्रॉब्लम है। तो मैं प्रॉब्लम देख रहा हूँ, ये देखो प्रॉब्लम यहाँ पे बनी हुई है। एक बार पहले थोड़ा सही कर लेता हूँ। आराम से देखना, ये देखिए यहाँ पे लगा हुआ रेस्टन 1 2 3, नहीं सॉरी, 132 नंबर की ये रेस्टन है। यहाँ पे मैंने दूसरे मीटर के अंदर देखी है, ये नंबर की ये रेस्टन है। तो ये खराब होने की वजह से ये शाप दिखाई दे रही है, देख लो आप आराम से, ये जली हुई है। तो इसकी जगह 1.3K की रेस्टन लगानी है। अगर आपके पास में 1.3K की रेस्टन नहीं है तो आप इसकी जगह ये रेस्टन लगा सकते हैं, ये 1.2 की, क्योंकि ये 1.3 की अगर आपके पास में अवेलेबल हो तो अच्छा है, उसको सेम की सेम वो ये दिखेगा। अगर ये अवेलेबल नहीं है तो फिर आपको ये जो भी है, अगर 1.2 की मिले तो भी लगा सकते हो और 1.3 की मिले तो भी आप लगा सकते हो, क्योंकि ये 5% अप डाउन के अंदर काम करती है। अगर आपको एक्यूरेसी के लिए आपको करनी है तो 5 कलर की रेस्टन लगाना है, वो सेम टू सेम उसकी वैल्यू दिखाएगा, एक्यूरेसी एकदम परफेक्ट होगी उसकी। लेकिन इसके अंदर 5 या 10% अप डाउन होता है। तो इसको लगाने के बाद में चेक करेंगे कि भाई ये क्या कंडीशन है। पास में रेस्टन है, उसको लगा देता हूँ, फिर बाद में चेक करेंगे। एक बार बैटरी को बाहर निकाल देना ताकि कोई दूसरा शॉर्टिंग नहीं होए। ये रेस्टन को ओपन कर लेना है आपको, और ऐसा एक रेस्टन है, ये लगा देना है। जो अभी लगा रहा हूँ वो रेस्टन 1.2 की है।
मेरे पास में 1.3K की रेजिस्टेंस नहीं मिली थी, इसके लिए मैं ये लगा रहा हूँ। आपको आराम से लगाना है, इसकी पिंटे टूटे नहीं, इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखें। आराम से आपको लगा देना, ताकि डिजिटल मीटर आप डेली काम करते हो तो ये बहुत प्रॉब्लम करता है, इसके बिना काम नहीं हो सकता है। पहले कर लेना है। ये वापस बजर को ऐसा कर लेना, सही तरीके से फिट कर लेना आपको। एक बार पहले चेक कर लेते हैं। बैटरी डाल देता हूँ पहले। ये माइनस पॉइंट है, ये प्लस है, इसका कवर फिट कर लेता हूँ। अभी हमारा सेट चालू हुआ कि नहीं हुआ कंफर्म करेंगे। चलिए कंटिन्यू मोड पे अभी देखना है। ये डायोड, ये आपका मीटर शो कर रहा है, देखना। ये और दूसरा कोई भी डायोड, ये चालू है, ये कंप्लीट काम कर रहा है। तो ऐसे ही अगर आपका मीटर ख़राब हो गया हो तो आप रिपेयर कर सकते हो। अगर आप हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करना। और इतने टाइम आप हमारे साथ बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद। अगर आपने सब्सक्रिप्शन नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्रिप्शन जरूर करें और घंटी पे क्लिक जरूर करें। हमारा सेट कंप्लीट।